हेलो फ्रेंड्स, मेरे पहले ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम चलने वाले हैं हमारे खेत पर। तो हम आ चुके हैं खेत पर। तो ये रहा पूरा खेत। अभी इसमें बखर वगैरह होना बाकी है। तो पहले आपको दिखा देते हैं हम कि कैसा है हमारा खेत। ये खेत के पास ये नदी जा रही है। यहाँ पे कुछ भैंसें चल रही है। बहुत अच्छा लग रहा है। अभी ये वीडियो गर्मी का है, इसलिए नदी एकदम सूखी है और इसमें पानी नहीं है। बारिश के मौसम में नदी अच्छी भरा जाती है। तो बारिश में नदी कितनी भराती है देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहना। अगले वीडियो में हम बताएंगे पूरे जुताई का वीडियो। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।